जिला कोहाट के इलाके दरा आदम खेल में मौजूद ओल्ड बाजी खेल में अमजद नामी शख्स के घर के तहखाने में सैलाबी पानी घुस गया। तहखाने में मौजूद 11 अफराद जान बहक हो गए। रेस्क्यू 112 कोहाट ने मौके पर पहुंचकर तमाम अफराद को निकाल कर अस्पताल मुंतकिल किया, जहां डॉक्टरों ने उनके जान बहक होने की तस्दीक कर दी। जान बहक अफराद में 6 बच्चे, 3 खवातीन और 2 मर्द शामिल हैं।